न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन परे एक्शन मोड रे पुणी बेआईन कप सिरप जबत होता बेले जन को गिरफ कर बिक्री उद्देश्य रे घरे रखा बेले 304 बोतल कप सिरप जबत होती एसह जन को गिरफ कर कोर्ट चालाण कर कोमना पुलिस। गिरफ व्यक्ति कोमना बंगलापड़ार कुमुद राणा। न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर नुआपड़ा कोरेक्स बेपारी गिरफ संख्या 7 रे पहुंची। पश्चिम ओडिशा रे बेआईन कारोबार खुलासा करथिला न्यूज 7। वर्तमान सुधा केवल नुआपड़ा जिले में 7 जन को गिरफ कर साराणी पुलिस। किसी दिन तले किंग पिन आबिद हुसैन को बांधिथिला पुलिस। पश्चिम ओडिशा रे किभली बेआईन कप सिरप कारोबार चली से स्टिंग ऑपरेशन करथिला न्यूज 7। सिरप स्लो पॉइजन नारे न्यूज 7 खबर प्रसारण होता।